हा हा। आज देखो आ गए हैं खिलौने की दुकान पे। ये देखो दुकानदार कितने सारे खिलौने लेके बैठा हुआ है। तो आज चलो खरीदते हैं खिलौना। दुकानदार, खिलौना बेच रहे हो? अच्छा, तो कौन सा खरीदें आज खिलौना? एक कार मुझे बहुत अच्छी लग रही है। ये कार कितने की है? 20 रुपये की है। दुकानदार, एक कार मुझे दे दो। वाह नाइस। दुकानदार, ये कार 20 रुपये की दे रहे हो? बहुत सस्ती कार है। हैं? वाह, चलो इसको खरीद लेते हैं। वाह, ये चलती भी है? तो इसको चला के देखते हैं। हाँ दुकानदार, ये चलती है, अच्छी से चलती है। वाह, उसके बाद क्या खरीदते हैं? ओ दुकानदार, ये हेलीकॉप्टर कितने का है? 15 रुपये का है। दे दो मुझे। 15 रुपये का हेलीकॉप्टर कितना सस्ता है। ये देखो, इसको ये चलता है तो इसको चला के पहले तो चेक कर लेते हैं। वाह दुकानदार, ये तो अच्छा चलता है, तो चलो इसको भी खरीद लेते हैं। उसके बाद ये प्लेन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। दुकानदार, ये प्लेन कितने का है? 50 रुपये का है। दे दो दे दो दे दो मुझे। लाओ, ये देखो, इस दुकानदार ने मुझे प्लेन दिया 50 रुपये का। ये उड़ता भी है, चलता भी है। तो पहले उड़ाते नहीं, चला के देखते हैं इसको। दुकानदार ने 50 रुपये में दिया। वाह, अच्छा चलता है। उसके बाद क्या खरीदें? दुकानदार, वो ऑटो कितने का है? 10 रुपये का है। दे दो मुझे। लाओ, देखो दुकानदार ने मुझे कितना सस्ता ऑटो रिक्शा दिया, 10 रुपये का। वाह, तो इसको चलाते हैं। वो दुकानदार, मुझे वो नहीं चाहिए, वो अच्छा नहीं है। ठीक है, मुझे दूसरा कोई दो उसके बदले। वो बाइक कितने की है? हाँ, 15 रुपये की है। लाओ, दो मुझे। वाह, इस बाइक को देखो, दुकानदार ने मुझे 15 रुपये की दी। तो चलो इसको भी चला के देखते हैं। हाँ, ये अच्छी चलती है। दुकानदार, मुझे अपने पास से दे दो वो बाइक, दे दो। लाओ, ओ दुकानदार हमारी हेल्प कर दिए। चलो इसको भी खरीद लेते हैं। अभी देखो 4 हम खरीद चुके हैं। उसके बाद क्या खरीदते हैं? दुकानदार, ये मुझे बस बहुत अच्छी लग रही है, ये मुझे चाहिए। कितने की है? 20 रुपये की है। रुको, मैं ले लेता हूँ। रुको, रखो वहीं पे, मैं उठाता हूँ अपने हाथों से। वाह, दुकानदार की तो बस बहुत अच्छी है, सिर्फ मात्र 20 रुपये की। वाह, तो चलो इसको भी चला के चेक कर लेते हैं। हाँ, ये चल रही है, तो इसको भी खरीद लेते हैं। अभी देखो हमारे पास 5 हो गए हैं। इधर आ जाते हैं। दुकानदार, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ। दुकानदार, इधर आ जाओ। अभी इधर बताओ, ये एम्बुलेंस कितने की है? 30 रुपये की है। दे दो मुझे। ओह, एम्बुलेंस दुकानदार ने 30 रुपये की दे दी मुझे, कितना सस्ती है। चलो इसको चला के देखते हैं। हाँ, चल रही है। उसके बाद क्या खरीदें? और दुकानदार, ये देखो हाथी है। ये हाथी कितने की है? 10 रुपये की है। नाइस हाथी, 10 रुपये की। इसमें लाइट भी चलता है। चलो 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 चलो, इसको भी खरीद लेते हैं। उसके बाद फिर इधर आ जाते हैं। ये ट्रेन कितने की है? ये ट्रेन 10 रुपये की ट्रेन है। दुकानदार, तुम झूठ तो नहीं बोल रहे हो? सच बोल रहे हो? 10 रुपये की है? 10 रुपये की है। अच्छा, इतनी सस्ती ट्रेन, तो चलो इसको भी खरीद लेते हैं। वाह, देखो इतने सारे खिलौने हम लोग खरीद चुके हैं। उसके बाद इधर आते हैं। ये बहुत बड़ी गाड़ी लग रही है। दुकानदार, ये कौन सी गाड़ी है? टैंकर। टैंकर है। वाह, ये कितने का है? 100 रुपये का। बाप रे, ये तो बहुत महंगा है। अच्छा, उठा के दिखाओ इसको, इसको उठा के दिखाओ कितना बड़ा है। ये देखो, दुकानदार ने मुझे दिखाया, ये 100 रुपये की बता रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, ये मुझे बहुत पसंद है, तो इसको ले लेते हैं। तो चलो उधर रखते हैं अपने खिलौनों में इसको भी। वाह,
ये टंकर कितने का है? ये डंपर डंपर हाँ 40 रुपये का। इतना सस्ता सस्ता खिलौना है। चलो इसको एक बार चला के देखते हैं। हाँ चल रहा है, अच्छा लगा मुझे। तुम्हारे तो सारे खिलौने ख़त्म हो रहे हैं दुकानदार। वो क्या रखे हो डब्बे में? हाँ ट्रेन है। वो कितने की बेच रहे हो? 200 की। लाओ देखो देखो देखो, दो ये देखो, ये दुकानदार 200 की ट्रेन बेच रहा है। चलो अभी डिब्बे में पैक है। वाह, इसको भी ले लेते हैं। चलो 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 इधर आ जाओ तुम। और क्या है तुम्हारे पास बचा है? सारे मैं खरीद लूँगा तुम्हारे आज, ठीक है? सब पैसे बाद में इसके दूंगा, ठीक है? ये जीसीबी दे दो मुझे, बहुत अच्छी लग रही है। उठाओ उठाओ जीसीबी उठाओ। कितने की है? हाँ भूल गए क्या दाम? कितने की है? 20 रुपये की है। सही बता रहे हो ना? चलो कोई बात नहीं, इसको भी ले लेते हैं। 20 रुपये की जीसीबी मिल गई। कितने सारे खिलौने हो गए देखो। और ये हेलीकॉप्टर, इसको तो पहले तुम दिए हो 10 रुपये का, अब कितने का दोगे? 15 रुपये का दोगे? देख रहे हो, इसका खिलौना खरीद रहे हैं तो दाम बढ़ा दिए। पहले हेलीकॉप्टर दिए 10 रुपये का, अभी दे रहे हैं 15 रुपये का। चलो कोई बात नहीं, पैसे इसके बाद में दूंगा, ठीक है? चलो आ जाओ। अभी इधर देखो, ये हेलीकॉप्टर कितने का है दुकानदार? 30 रुपये का हेलीकॉप्टर है। बहुत सस्ता हेलीकॉप्टर है। तो चलो इसको भी ले लेते हैं, थोड़ा चला लेते हैं उससे पहले। हाँ चलता है, अच्छा। चलो इसको भी ले लेते हैं। और दुकानदार तुम्हारे पास तो सारे खिलौने ख़त्म हो गए। हाँ अभी देखो ट्रैक्टर बचा हुआ है, और ट्रक है, और तोता है। ये तीनों का एक बार दाम बता दो, कितना लोगे? 200 रुपये में तीनों दोगे? बहुत महंगा लग रहा है, कम करो कुछ। कितना कम करोगे? 150 रुपये में दे दोगे? चलो दे दो तीनों हमको। लाओ इधर दे दो। ये देखो ट्रक आ गया हमारा इधर। उसके बाद ये देखो ट्रैक्टर भी दुकानदार ने दे दिया। वाह, ये तोता भी दे दिए। चलो चलो, तुम्हारे तो सारे खिलौने, लेकिन वो तुम्हारा ऑटो रिक्शा ख़राब है, उसको तुम अपने पास रखो, मुझे नहीं चाहिए, ठीक है? और इन सब का कितना लोगे? देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 खिलौने हैं, कितना लोगे? 500 रुपये लोगे इन सारों का? कुछ कम करो, बहुत ज़्यादा लग रहे हैं। कुछ तो कम करो हमारे लिए, हम इतने सारे खिलौने लिए हैं। देखो कितना लोगे? 100 रुपये? हमारे लिए 100 रुपये इतने सारे खिलौने? चलो कोई बात नहीं, हम सारे खिलौनों को ले लेते हैं। वाह, ये देखो, ये देखो, ऑटो रिक्शा भी ले लेते हैं। ये देखो साइकिल भी ले लेते हैं। इधर देखो, हम इतने सारे खिलौने खरीद लिए इस दुकानदार से। इस दुकानदार के पास सिर्फ बचा है एक ऑटो रिक्शा। ये देखो, वो भी ख़राब है। तुम क्या करोगे इसका? बेच दोगे? ये तो ख़राब है, कोई लेगा ही नहीं। वापस कर दोगे? दुकानदार को जहाँ से लाए वापस कर दोगे? वो ले लेगा? चलो तुम परेशान ना हो, तुम्हारे मैंने सारे खिलौने खरीद लिए हैं, ये भी मुझे दे दो। देखता हूँ इसमें कोई गड़बड़ी होगी तो मैं इसको बना लूँगा, ठीक है? इसका भी पैसा देना पड़ेगा? नहीं, फ्री में? चलो कोई बात नहीं है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है? कल फिर दुकान लगाओगे? कल फिर लगाना कि हम सारे खिलौने तुम्हारे खरीद लेंगे, ठीक है? चलो, और कुछ बोलना चाहोगे? क्या बोलोगे? बोलो। देखो बच्चा भी बोल रहा है, दुकानदार खिलौने वाला। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। चलो फिर मिलते हैं कल। बाय बाय।